नमो सिद्धाण नमो आयर्याण नमो उवज्झायाण नमो लोय सव्साहु। दशम काव्य। हृदय प्राप्तो मरुदपि भवन् मूर्तिशैलोपवाहि सद्य पुंसां निरवधि रुजा धूलिबन्धं धुनोति। ध्यानाहूतो हृदयकमलं यस्य तु त्वं प्रविष्टस् तस्याशक्य क इह भुवने देवलोकोपकार। हे देव, हे आराध्य जिन, भवन मूर्ति शैलोपवाही हृदय मरुदपि। आपकी मूर्ति रूपी पर्वत के समीप से बहने वाला हृदय मनोहर मनोहर मरुदपि। पवन भी, वायु भी आपकी छवि रूपी पहाड़ के समीप से बहने वाली मनोहर वायु भी प्राप्त होती हुई, जब वायु जो वहां से बहकर यहाँ आ रही है किसी को प्राप्त हो जाती है, तो उस वायु से क्या होता है? हे प्रभु, पुंसां निरवधि रुजा धूलिबंधं सद्य धुनोति। वह वायु मनुष्यों के अपरिमित काल से चले आ रहे हैं रुजा धूलि बंधन, रोग रूपी धूलि के बंधन को, अर्थात जिस रोगी को स्वयं ज्ञात नहीं है कि मुझे यह रोग कब से है, इतने लंबे समय से चले आए रोग रूपी धूलि के बंधन को वह वायु सद्य धुनोति, तत्काल नष्ट कर डालती है, समाप्त कर डालती है। भगवान की छवि के पास से बहने वाली हवा भी मनुष्यों के दीर्घकालीन रोग को तत्काल मिटा डालती है। तो लेकिन अब यहाँ पर एक अलग परिस्थिति का वर्णन है। ये तो एक सर्वकालीन सत्य है कि जहाँ भी भगवान विराजमान होंगे उनकी छवि से निकट से होकर बहने वाली वायु भी चिरकालीन व्याधियों के उपद्रव को, व्याधि रूपी धूलि के बंधन को तत्काल नष्ट कर देगी। तो मनुष्यों की व्याधियां भगवान के निकट से बहने वाली वायु भी समाप्त कर डालती हैं।
किंतु यस्य हृदय कमलम ध्यानाहूत सन तम प्रविष्ट, जिसके हृदय कमल में ध्यान के माध्यम से आह्वान को प्राप्त होकर आप प्रविष्ट हो चुके हैं। आपकी मूर्ति के पास से बहने वाली हवा जब मनुष्यों के चिरकालीन रोगों को नष्ट कर डालती है, तो फिर जिसके हृदय में ध्यान के माध्यम से आह्वान को प्राप्त होकर आप विराजमान हो चुके हैं, इह भुवने, इस लोक में, इस जगत में, तस्य कह लोकोपकार अशक्य, उसके द्वारा या उसके लिए लोगों का कौन सा उपकार असंभव है। तात्पर्य यह हुआ कि जब आपके पास से बहने वाली हवा भी लोगों के रोगों का उपचार कर सकती है, तो फिर ध्यान के माध्यम से जिसके हृदय कमल पर आप विराजमान हो गए हैं, वह व्यक्ति, वह भक्त, वह उपासक, वह आराधक, आपका वह सेवक लोगों का कौन सा उपकार करने में असमर्थ होगा। अर्थात जिसके हृदय में आप विराजमान हो जाते हैं, उसके द्वारा लोकोपकार भी भरपूर होता है। मनोमस्तिष्क में कई बार कुछ लोगों के अंदर एक सवाल पैदा होता है कि भगवान की भक्ति, तपस्या, साधना, त्याग, व्रत, नियम, संयम, ये सारे काम स्वार्थी लोग करते हैं, और जो स्वार्थी नहीं होते वो दूसरों का भला करते हैं। इसलिए हम धर्म कर्म के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते। हम तो मानव की निस्वार्थ सेवा करना चाहते हैं। चलो, विचार तो अच्छा है सेवा का, पर जो तुलना की है उसमें कुछ स्खलन है, थोड़ी सी चूक है। यह निर्णय कैसे किया जा सकता है कि जो त्याग, व्रत, नियम, संयम, धर्म करने वाले हैं, वो सिर्फ अपना भला चाहते हैं, दूसरों का भला नहीं चाहते? ये कैसे कहा जा सकता है कि भक्त स्वार्थी है? यहां पर उसका समाधान है कि भक्त की भक्ति में वो शक्ति है कि जब वो ध्यान द्वारा भगवान को अपने हृदय में स्थान देता है, श्रद्धा से तो भगवान थे ही, लेकिन अब ध्यान से भगवान को हृदय में विराजित करने का अर्थ क्या है, ये समझना होगा। आस्था, विश्वास अपने स्थान पर है। बड़ी सुंदर बात है हृदय में श्रद्धान हो, पर जब उस श्रद्धान के साथ एक पुरुषार्थ किया जाए, श्रद्धेय का ध्यान लगाया जाए,
श्रद्धेय की भक्ति पूजा करना बहुत सुंदर बात है, पर कभी ध्यान भी तो लगाया जा सकता है। और इसीलिए पूर्वाचार्यों ने कहा है उपासकाध्ययन आदि ग्रंथों में कि अच्छे से भगवान की अर्चना, पूजा, वंदना, नमस्कार, इन सब क्रियाओं को संपन्न करके फिर ध्यान लगाओ। ध्यान लगाने में प्रारंभ में क्लेश प्रतीत होता है। समाधि तंत्र में आचार्य पूज्यपाद स्वामी ने लिखा है, सुखमारब्ध योगस्य बहिर्दुःख मथात्मनि। जो ध्यान का अभ्यास प्रारंभ करने वाला साधक है, उसके अनुभव में ध्यान पूर्ण करने के बाद, ध्यान से बाहर आने के बाद सुख प्रतीत होता है। और अथात्मनि, भीतर जब अपने मन को लगाने की कोशिश करता है तो संघर्ष होता है। मन चंचल होने के कारण रुकने को राजी नहीं होता, बेचैनी सी होती है, आकुलता प्रतीत होती है। लेकिन जब बार बार अभ्यास करता है तो यह स्थिति पलट जाती है। अंदर सुख होने लगता है और बाहर दुख। बस उसी की बात है यहाँ पर। अंदर सुख कब होगा? जब अंदर, हे प्रभु, मेरे हृदय कमल पर आप विराजमान हो जाएंगे। और जिसके हृदय में भगवान विराजमान हो जाते हैं ध्यान के माध्यम से, उसकी बहुत सारी बिखरी हुई शक्तियां एकत्रित हो जाती हैं और उसमें एक अभूतपूर्व क्षमता प्रकट होती है। और उस क्षमता के प्रभाव से यदि कदाचित वो किसी पर ऐसे हाथ रख दे तो संभव है उसकी पीड़ा विलुप्त हो जाए। वो भगवान का नाम लेकर किसी पर पानी छिड़क दे तो संभव है उसकी विपत्ति शांत हो जाए। वो परमेष्ठी मंत्रों से अभिमंत्रित करके शुद्ध जल को यदि किसी के लिए पिला दे तो उसकी व्याधियां, उसका विष दूर हो जाए। यहां आचार्य कहते हैं कि ध्यान के माध्यम से जिसने अपने हृदय कमल पर आपका आह्वान किया और आप उसके हृदय में प्रविष्ट हो चुके हैं,
उस मनुष्य के लिए, उस भक्त के लिए ऐसा कौन सा लोकोपकार है, जनता की ऐसी कौन सी भलाई है जो अशक्य हो, असंभव हो, अर्थात वो हर प्रकार से सबका भला कर सकता है। फिर प्रश्न उठेगा कि फिर जीवों के पुण्य पाप उनका क्या होगा? बड़ा सरल सा समाधान है। उसके समीप आने वाले के पास कोई न कोई पुण्य तो होगा, वरना वो उस तक पहुंचता ही कैसे? और जो बचा खुचा पाप है उसके निवारण हेतु और सुषुप्त पुण्य की जागृति हेतु वह भक्त एक प्रबल नौकर्म निमित्त बनकर सहकारी बन जाता है। अष्टशती में आप्त परीक्षा में आचार्यों ने निमित्त का वर्णन किया है। निमित्त उसे नहीं कहते जो कार्य निष्पत्ति के काल में उपस्थित मात्र होता है। निमित्त को आचार्य अक्कलंक भट्ट ने सहकारी कारण कहा है। मूल कारण उपादान कारण, सहकारी कारण निमित्त कारण। आटे में रोटी बनने की ताकत है, पर अग्नि जब तक सहकारी कारण के रूप में न मिले तब तक रोटी नहीं बनती। जिसके सद्भाव में कार्य होता है और अभाव में नहीं होता, उसको आप्त परीक्षा ग्रंथ की 9वीं कारिका की टीका में आचार्य विद्यानंदी ने निमित्त कहा है। इसलिए निमित्त परद्रव्य होते हुए भी कार्य कारण व्यवस्था में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखता है। ऐसा कोई कार्य नहीं है जो केवल उपादान से हो जाए अथवा केवल निमित्त से हो जाए। दोनों का संतुलित स्थान है। और निमित्त अपनी अपनी श्रेणी के होते हैं। ये जो भक्त है जिसने ध्यान द्वारा भगवान को अपने हृदय में विराजमान किया है, वो इतना प्रबल निमित्त है कि उसके लिए लोगों का कौन सा उपकार असंभव है। इस तरह आचार्य वादिराज मुनि ने जो भक्ति की शक्ति का चित्रण किया है, वह अपने आप में इस बात का संकेत है कि एक सम्यक दृष्टि जीव जब ध्यान के माध्यम से भगवान को अपने हृदय कमल पर विराजमान कर लेता है, तब निस्संदेह उसके पास कुछ ऐसी शक्तियां प्रकट हो जाती है जिससे वह लोकोपकार करने में सक्षम बन जाता है। इसलिए अपन किसी साधक को, किसी भक्त को, किसी आराधक को स्वार्थी नहीं कह सकते। वो परमार्थी है और उनके माध्यम से जो लोकोपकार शक्य है, संभव है, वह अन्यत्र असंभव है। इसका पद्यानुवाद है। तब छवि रूपी पर्वत को जो सुखद पवन छू कर आता, वह मानव की सुचिर रोग रज आकर शीघ्र झड़ा जाता। हृदय कमल में
ध्यान मार्ग से जिसके आप प्रविष्ट हुए, उसे असंभव क्या इस जग में, दूर समस्त अनिष्ट हुए। जय जय तीर्थंकर स्वामी, जय जय तीर्थंकर स्वामी, जय जय तीर्थंकर स्वामी, जय जय तीर्थंकर स्वामी। जबलपुर के साहित्यकार श्रीयुत सुरेश सरल जी ने हमें एक किस्सा सुनाया था। उनका व्यक्तिगत अनुभूत किस्सा। वो इरिगेशन डिपार्टमेंट में काम करते थे, जल सिंचाई विभाग में। उनको अल्सर्स थे, पेट में आंतों में जो छाले पड़ जाते हैं वो थे, और बहुत सारे उपचार करा चुके थे, लेकिन लाभ नहीं मिल रहा था। किसी ने सुझाव दिया कि 1 साल एक ही भाव स्तोत्र पढ़ो। वो बोले कि संस्कृत भाषा मुझे नहीं आती। उनके कहने का भाव ये रहा होगा कि अनुवाद पढ़ लूंगा तो नहीं चलेगा क्या, ऐसा हमारा अनुमान है। लेकिन सामने वाले ने कहा कि नहीं, मूल पाठ पढ़ो, जैसे बने तैसे पढ़ो। हिंदी भाषा के साहित्यकार थे, उन्होंने पढ़ना प्रारंभ किया और 1 साल गुजर गया। छाले भी पता नहीं कब गुजर गए, लेकिन हमेशा के लिए गुजर गए। आज तक उनके भीतर अभी कोई छाला अवशिष्ट नहीं है। जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम।